तलवंडी साबो के किसानों ने सरकार नूं खेती दे वल ध्यान देने की अपील की है ते कहा है कि लगातार हर फसल ते उन्हां नूं नुकसान झलना पै रहा है जिसका छेती तो छेती कोई हल कढ़िया जावे। पहला नरमे की बर्बाद हुई फसल फिर कणक का झाड़ अद्धे तो भी घट पानिया कारण झोना बीजन की समस्या मूंगी की फसल की भी बर्बादी ते हुण फिर इस बार नरमे ते गुलाबी सुंडी का हमला ये दुहाई दे रहे ने तलवंडी साबो के पिंडां दे किसान जिन्हां दा कहना है कि पिछले तीन बार तो नरमे की फसल नूं गुलाबी सुंडी बर्बाद कर रही है ते किसानां दा अंदाजे तो भी वध नुकसान हो रहा है। इस बार फिर नरमे ते गुलाबी सुंडी का कहर है। परेशान किसानों ने तो इत्थों तक कहा है कि हुण तां उन्हां दे कोल बस इक्को रस्ता है आत्महत्या। सरकार जिहड़ियां साडा मुआवजा सीगा वह भी सही चंग ढंग दे नाल तलवंडी साबो हल्के दे विच नहीं वंडिया गया। किसान हले तक भी वह मुआवजे के पिछे कचहरियां दे गेड़े ला रहे ने तो असीं सरकार तो की आस कर सकते हैं। एक पासे सरकार दावे कर रही है कि जिहड़े साडे खेतीबाड़ी माहर ने वो बहुत कुछ कर रहे हैं पर मैं तो अज तक देखा नहीं। वो आउंदे हैगे ठंडी जगह पर बैठ के पिंड दे विचों चार बंदे इकट्ठे करे आपदे उपर पेल उन्होंने मिल के चले जाते हैं पर साडे कोल कोई प्रशासन का अधिकारी अज तक नहीं आया तो असी यह सरकारों तो कोई आस नहीं कर सकते। तो हुण सब तो वड्डा सवाल यह है कि साडा अन्नदाते दा की बनूगा। दरअसल उही पिंड ने जिथे हुण तो करीब छे महीने पहला गुलाबी सुंडी खादी नरमे की फसल के लिए उस वेले दे सीएम चरणजीत चन्नी इस तो इलावा सुखबीर बादल ते होर लीडर दौरा करन आए सन ते उस तो बाद हालांकि मुआवजे का ऐलान भी होया पर किसानों का कहना है कि हुण तक कुछ किसानों तक बनता मुआवजा नहीं पहुंचा। ਪਹਿਲਾਂ ਨਰਮੇ ਸੁੰਡੀ ਇਹ ਲਾਲ ਆ ਗਈ ਉਹਨੇ ਨਰਮੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੇ ਉਹਦਾ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਅੱਧ ਵਿਚੱਧ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅੱਧ ਵਿਚੱਧ ਹਜੇ ਉਵੇਂ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਦੇ ਗੇੜੇ ਲਾਉਂਦੇ ਦੁਆਰੇ ਕਣਕਾਂ ਹੀ ਦਾ 15 ਮਣ ਕਣਕ ਕਟੌਤੀ ਦਿਖਾ ਗਈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਖਰਚੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੀਜੀ ਪੈਲੀ ਹੁਣ ਆਹ ਨਰਮਾ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਸੁੰਡੀ ਖਰਚੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ ਬੀਆਂ 'ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋਰ ਆ ਪਾਣੀ ਧਾਣੀ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਆਸ ਨਹੀਂ ਗਾਹਾਂ ਹੋਣ ਦੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਬੀਜ ਦਾ ਸੁਧਾਰ ਕਰਨ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਵੱਸ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਹੋਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਹੋਰ ਫਸਲਾਂ ਲਾਓ ਕਿ ਹੋਰ ਫਸਲਾਂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਦਿੱਕਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਟੇਲਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਆ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ ਹਾਂ ਥੱਲੇਲਾ ਪਾਣੀ ਨਰਮ ਹੈਗਾ ਮੋਟਰਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਕੋਈ ਮਾੜੇ ਪਾਣੀ ਹੈ ਕੱਸੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚੰਗਾ ਆਵੇ ਪੈਲੀ ਦੇ ਦੂਜੀ 'ਤੇ ਕੋਈ ਭਾਅ ਦੇ ਚੰਗਾ ਵੱਜ ਜੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਵੇ ਦੂਜੀ ਪੈਲੀ ਜੇ ਕੋਈ ਬੀਜ ਲੈਣਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਭਾਅ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਸਹੀ ਆਹ ਗੱਲ ਹੈ ਤੀਜਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਦੇ ਜਮਾਂ ਨੱਕ 'ਚ ਦਮ ਆ ਗਿਆ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ। उधर खेतीबाड़ी विभाग के अधिकारी भी मानते हैं कि कुछ पिंडां दे विच गुलाबी सुंडी का हमला शुरू हो गया इसके लिए वह किसानों नूं जागरूक कर रहे ने ते इस दे बचाव दे लई भी हाल दस रहे ने। जिक्रयोग है कि सीएम दे वल्लों झोने की बचाई दे लई पानी नूं लैके निर्विघन सप्लाई का ऐलान किया गया सो वेखना होगा कि इन्हां किसानों का हुण हल कदों तक हुंदा है। तलवंडी साबो तों मुनीश न्यूज 18 पंजाब। ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਨੇ। DRM ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕੰਧ ਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਵਿਚਾਲੇ ਪੁਲਿਸ ਐਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਬੈਠਾ ਗੁਰਪਤਵੰਤ ਪੰਨੂ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤਾਜ਼ਾ ਮਾਮਲਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ DRM ਦਫ਼ਤਰ ਦੀ ਕੰਧ ਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਤੇ SFJ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਅਰੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਨੇ। ਪੰਨੂ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪੰਨੂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ DRM ਦਫ਼ਤਰ ਨੂੰ DC ਦਫ਼ਤਰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੰਨੂ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਗਿੱਦੜ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਹੋਏਗਾ। DRM ਦਫ਼ਤਰ ਦੀ ਕੰਧ ਤੇ ਲਿਖੇ ਨਾਰੇ ਮਿਟਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਲੋਗਨ ਲਿਖੇ ਸੀਗੇ, ਉਸ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ CCTV ਕੈਮਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਂਚ ਪਤਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਲਿਖ ਗਏ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਸ ਆ ਵੀ ਜਲਦੀ ਕਰ ਜਾਂਗੇ। ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਮੂਵ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਜਿਵੇਂ ਕਬਜ਼ੇ ਲੈ ਲਏ ਗਏ। ਵਾਰ-ਵਾਰ ਪੰਨੂ ਵੱਲੋਂ ਗਿੱਦੜ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾ ਕੇ ਜਾਂ ਨਾਰੇ ਲਿਖਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ।
पुलिस सीसीटीवी खंगाल रही है, पर नाल ही एक सवाल फिर तो उठता है कि आखिर पन्नू ते कार्रवाई कदों होएगी। फिरोजपुर तो मनदीप कुमार, न्यूज 18। गुरुग्राम के बजखेड़ा इलाके बने डंपिंग ग्राउंड भयानक अग लग गई। प्लास्टिक के कूड़े तो शुरुआत हुई अग ने वेखद्या ही वेखद्या पूरे डंपिंग ग्राउंड अपनी लपेट के लै लिया, काफ़ी समान सड़के राख हो गया। अग ने मचाया तांडव, सारे पासे अग ही अग, जिथे देखो धुआं ही धुआं। तस्वीरां साइबर सिटी गुरुग्राम दियां ने, जिथे एतवार की रात जदों लोग अपने घरां दे विच सुते पए सन तां उस दौरान बजखेड़ा दे डंपिंग स्टेशन दे विच अग लग गई। हौली हौली अग फैली ते पूरे डंपिंग स्टेशन नूं अपनी चपेट विच लै लिया। हर पासे अग ही अग नजर आई। प्लास्टिक के कूड़े के लगी इस अग ने सारी रात तबाही मचाई। रात बीती, दिन चढ़िया, सारी रात फायर ब्रिगेड दी गड्डियां भी लगिया रही, पर अग ना रुकी। दिन के भी अग भखी रही, हालांकि काफ़ी मशक्कत तो बाद अग ते काबू पा लिया गया, पर फिर भी किते किते धुआं उठता रहा। अग कारण काफ़ी समान सड़के राख हो गया ते मौके ते खड़े कई वाहनों भी नुकसान पहुंचा, हालांकि जानी नुकसान तो बचा रहा है। जिक्रे खास है कि मानेसर दे विच भी कूड़े दे ढेर च अजिही अग लगी सी, जिस ते काबू पाउण दे लई दो दिन दा समां लग्गिया सी। गुरुग्राम तों धर्मवीर शर्मा, न्यूज 18, पंजाब। सिद्धू मूसेवाला भावें इस फानी दुनिया तो चले गए, पर उसका एक हमशकल है जो बिल्कुल सिद्धू मूसेवाला वर्गा लगता है, तो उस तरह का स्टाइल है। दीप सिंह सिद्धू मूसेवाला 29 मई को चाहे इस दुनिया को अलविदा कह गया, पर किते ना किते सिद्धू मूसेवाला अज भी नौजवानों के दिलों के वसदा है और सिद्धू मूसेवाले को हर कोई याद करता है, चाहे उन्होंने गाण के चाहे उन्होंने पिंड जाके ते चाहे किसी तरह भी। और असी अज एक ऐसी शख्सियत नाल मिलवान जा रहे हैं जो हूबहू सिद्धू मूसे वांग गल करता है, सिद्धू मूसे वांग गाने गाँदा है, चाहे उन्होंने गाण के उत्ते लिप सिंग करके ते चाहे किसी तरह भी। नाम है अमृतपाल सिंह, उन्होंने गल करते हैं भी उन्होंने दिल दे विच किवें सिद्धू का ख्याल आया तो सिद्धू नूं कॉपी करन दी किवें ख्याल आया। अमृतपाल कहिए जां सिद्धू मूसेवाला कहिए, जिद्दां मर्जी। देखो जी, मिन्ना जी पहला सब तो पहला जी जदों ना सोहा ही सौंग आया सीगा जी, उन्होंने मतलब जिद्दां मैनूं एक मुंडा मिलिया, उन्हें मैनूं कहा कहिंदा यार तेरी यार सिद्धू मूसेवाला नाल शक्ल मिलती है बई। मैं कहा अच्छा अच्छा, मैं आके सर्च किया यूट्यूब ते, मैं सिद्धू मूसेवाला नाल ही, मैं कहा हाँ यार माड़ा माड़ा पै रहा फर्क। हाँ जी हाँ जी, तो उदो फिर नाल ही उस तो बाद मैं फिर सिद्धू मूसेवाला नाल ही साल को होया, मैं उन्होंने मैं कॉपी करना शुरू करता। उस तो बाद फिर मैं शो वगैरह लाने शुरू करते उन्होंने सिर पर, तो इदा ही हौली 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 मेरी जानकारी बदली रही। जो अमृतपाल किन्नी कॉपी कर दियो, किहड़े किहड़े स्टाइल सिद्धू दे कॉपी कर दियो? सिद्धू दे ही स्टाइल दा ही, एक दा थापी मार के कॉपी करदा ही, बाकी उन्होंने जिदा दो तीन स्टाइल है होर, ठीक है जी, सारे मतलब कॉपी करता स्टाइल। एक मूसे इदा बई मेरा इदा करता है नाल ही, फिर एक तो के मूसा वट मलो हमेशा मलो देंदे रहते हैं। कभी अज तिकर, क्योंकि 2016 दे विच उन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की सी, गाना लिख के लाइसेंस जिहड़ा निंजे होरां ने गाया सीगा, उस तो बाद 2017 दे विच उन्होंने अपने गाने लिखे ते आपे ही गाने शुरू कर दिते, कभी अज तिकर उन्हां नाल मिलन दा सुभाग प्राप्त होया होवे? मिलन दा ही देखो जी बहुत मैं सोचा है, मैं कहा बाई नूं मिल के आना वा, मेरा इन्नी मेरी दिल दी वी तमन्ना हैगी, मैं कहा बाई नूं मिलना वा मैं, ते बट मैनूं मौके बड़े मिले, एक मेरी किस्मत दे विच नहीं हैगा बाई नूं मिलना, मैनू बस उन्होंने भोगते जो कि जाना पिया उदो, मैनू कुदरती दे लो आ मतलब देख के सारा कुछ, मैनू फटाफट उत्थे जाना पे बाई दे, जो मतलब ऐतवार दिन हैगा जो मैनू पता लगा बाई का मतलब पैरा मतलब आ चीज़ हो गई, मेरे पैरा थलो जमीन निकल गई, नाल ही मैं अपसेंट हो गया, मैं मतलब मेरे को उदो कुछ भी बोलिया नहीं गया, फिर फटाफट मेरे घरदिया ने आके मैनू हैंडल किया।
अच्छा अमृतपाल आप बैठ के गल करते थोड़ी जी होर कि स्टैप है होर कि गाने है जिन्होंने कॉपी कर दो और होर किता होर भी कोई किता है या स्टडी भी कर दो या होर की है सिस्टम बैठ आप बैठ के गल करते हाँ होर भी कोई किता करते हो नाल पढ़ाई करते हो या सिर्फ उन्होंने परफॉर्मेंस उन्होंने गाने के उत्ते लिपसिंग करके जो शो वगैरह करते हो स्टडी की मैं तो हो गया जी हूँ चार साल हो गए मतलब मैं बाई नू बस फॉलो करता वा तो उन्होंने मतलब फॉलो करता रहूँगा बाई नू तो मतलब उन्होंने मैं शो वगैरह लाना वा उन्होंने सिर पर मतलब मैं पैसे आते हैं तो बाई जी चल गए मेरे और मेरे दिल नू पता और मैनू पता वा मैनू कि दुख आ किदा मैं रह रहा वा मैनू इदा लगता जिदा मेरे मतलब हथ दे विच जिहड़ी चीज हैगी मतलब डिग गई मतलब एक जदों उन्हां दा भोग सी उदों उन्हां दे पिता होरां ने भी कहा हैगा वी उन्हां दे गाए हुए गाने जिहड़े हैगे आ काफ़ी उन्हां कोल एल्बम्स जां उन्हां दे गाने काफ़ी पए हैगे जिहड़े हौली हौली उह रिलीज़ करनगे ते उन्हां दे घर गए उह उन्हां दे माता पिता नाल कदी मेल होया होवे कोई गल्लबात कीती होवे उन्हां नाल हाँ जी भोग तो गया है जी मैं तो उत्थे मतलब मुलाकात करने मतलब बहुत कोशिश की बट मेरी मुलाकात नहीं हुई उन्होंने नाल क्योंकि तुहानू पता इस समय दे विच बंदा मतलब अपने पोता देखदा हैगा तो चलो दुख तो उन्होंने पता जी कि मतलब होया वा अगलिया का कला कला पुत मतलब चल गया इस बुलेटिन फिलहाल इन्ना ही मैनू दिओ इजाजत खबरों का सिलसिला इसे तरीके जारी रहेगा।